जंगल के सन्नाटे में एक तोते की चतुराई और लोमड़ी की भूख के बीच छिड़ी लड़ाई हर किसी के लिए सबक बन गई। क्या एक नन्हा पक्षी चालाक लोमड़ी से अपने घोंसले की रक्षा कर पाएगा? गहरे जंगल के बीच में एक पुराना बरगद का पेड़ था। उस पेड़ की सबसे ऊंची डाल पर तोता मणि अपने घोंसले में रहता था। उसकी मीठी आवाज और चमकीले हरे पंखों से जंगल के सभी जानवर उसकी ओर खींचते थे। लेकिन लोमड़ी रानी को उसकी लोकप्रियता और मस्ती से जलन थी। संकट का आगमन एक दिन भूखी और चालाक लोमड़ी रानी ने सोचा, क्यों ना इस तोते को मूर्ख बनाकर इसके अंडे हड़प लूं। वैसे भी ये तोता हमेशा अपनी चालाकी का बड़ा दावा करता है। लोमड़ी रानी ने पेड़ के नीचे खड़े होकर मीठी आवाज में कहा, अरे मणि भाई, तुम कितने सुंदर और बुद्धिमान हो। अगर मुझे तुम्हारे जैसे दोस्त का साथ मिल जाए तो मेरी जिंदगी संवर जाए। क्या तुम मुझसे नीचे आकर मिलोगे? मणि तोते को लोमड़ी की चालाकी का अंदाजा था। उसने कहा, रानी बहन, मैं तो ऊपर से ही बात कर सकता हूँ, बताओ कैसे मदद करूँ? लोमड़ी ने धीरे से जवाब दिया। अरे मणि, मैं बहुत भूखी हूँ। तुम्हारे पास जो फल हैं उन्हें नीचे गिरा दो, मैं तुम्हारी एहसानमंद रहूंगी। मणि ने मुस्कुराते हुए कहा, ठीक है, लेकिन उसके लिए तुम्हें थोड़ा इंतजार करना होगा। चालाकी की योजना मणि ने अपने घोंसले से कुछ सूखे पत्ते और छोटे छोटे टहनी के टुकड़े निकाले। उसने सोचा, अगर मैं इसे फल समझकर नीचे फेंक दूं, तो लोमड़ी कुछ समय के लिए व्यस्त हो जाएगी और मैं अपने घोंसले की सुरक्षा का इंतजाम कर सकूंगा। तोता मणि ने सूखे पत्तों और टहनियों को पेड़ से नीचे गिरा दिया। लोमड़ी ने उन्हें देखकर कहा, ये तो फल नहीं है। मणि ने हंसते हुए जवाब दिया, अरे बहन, भूख में सब कुछ फल जैसा ही लगता है। इन्हें खाओ, मैं और फल लाता हूँ। लोमड़ी का सब लोमड़ी ने जब मणि की बात पर ध्यान दिया तो उसे समझ आया कि वह उसके साथ खेल कर रहा है। लेकिन तब तक मणि ने अपनी घोंसले के चारों ओर कांटेदार टहनियां लगा दी थी ताकि लोमड़ी पास भी ना आ सके। लोमड़ी ने गुस्से में कहा, तुमने मुझे मूर्ख बनाया, मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी। मणि ने जवाब दिया, रानी बहन, चालाकी के साथ दया और समझ भी जरूरी है। भूख का मतलब यह नहीं कि तुम किसी का घर तबाह करो। अगली बार तुम कोशिश करो कि किसी का दिल जीत कर मदद लो। लोमड़ी गुस्से में वहां से चली गई और मणि ने राहत की सांस ली।